आज की वीडियो में दो गायें आप भाइयों को दिखाऊंगा। या एक नंबर वाली जो गाय है भाई साहब, कौन सा ब्याह था, कै दिन की ब्याही होगी? ये रात को ही ब्याई है भाई। अच्छा। हाँ, शाम को ब्याई थी 8 साढ़े 8 बजे। अच्छा, तो खीस कास कितना निकाल लिया इसका? खीस इसका 3 1 किलो शाम को निकाला था। हाँ। और अभी बच्चा चुंगा था सुबह 4 1 बजे से। अच्छा अच्छा जी। तो कितना दूध की है? दूध निकाल देगी 12 13 किलो जमा आराम से। 12 13 किलो दूध निकाल देगी। तो इसका रेट भाई साहब? ये दे देंगे सिर्फ 38,000 रुपये की। 38,000 रुपये की। जो परली साइड में गाय है ये कितना दूध की है, कितना टाइम रह गया बहने का? इसका ब्याने के 15 दिन रह गए भाई। 15 दिन रह रहे हैं। दूध की क्षमता कितनी इसकी? इसने पिछले ब्याह में अपने फार्म पर 17 18 किलो के बीच में दूध निकाला तो रखा ये है। अपने घर वाली है ना ये? हाँ, ये अपनी घर की गाय है। जी। तो इसका रेट भाई साहब? इसका रेट मौका पर करांगे ब्याने के बाद में। ब्याने के बाद रेट होगा जी।